तो दोस्तों ये देखिए मैंने पैच किया है जो ये ब्लूटूथ था मेरे पास और साथ में ये TPA 3255 का 300 प्लस 300 वाट का बोर्ड है। मैंने सिर्फ 300 वाट पे कनेक्ट किया है, मतलब एक चैनल से मैं आउटपुट ले रहा हूँ। और ये देखिए पावर सप्लाई है जो कि 47.8 वोल्ट आउटपुट दे रही है, प्लस ये जो है ये AC से कनेक्टेड है जो कि 12 वोल्ट दे रहा है। तो ये टोटल कनेक्शन आपने देख लिया है, कुछ भी और नहीं है, सिर्फ इन दोनों को मैंने कपल किया हुआ है पावर सप्लाई के साथ। और ये देखिए कनेक्टेड है और मेरा आप देख सकते हैं गाने वाने इस पर सारी डिटेल्स आ रही है, कोई किसी टाइप की नॉइज़ नहीं है। और मैं दोस्तों इसी को देखिए इस किसी भी टाइप की थोड़ी भी नॉइज़ नहीं है। और मैं प्ले करके दिखाता हूँ कि ये आपने देखा होगा दोस्तों। इस डस्ट के लिए माफ़ी चाहता हूँ, ये वुडन वर्क होता रहता है यहाँ पे दिन भर, तो डस्ट रहती है। और इस बोर्ड को मैं कभी फिर दिखाऊंगा, ये हमारे एक एक्टिव का प्रोजेक्ट है जिससे हम लोग एक्टिव बनाएंगे। पर अभी मैं जो दिखा रहा हूँ वो ये दोनों का कॉम्बिनेशन है, बहुत ही बढ़िया काम करता है और कोई पॉप नॉइस टाइप की चीज़ नहीं है। देखिए ये अभी भी पॉज मोड पे ही है, प्ले हो रहा है। मैं पावर से निकाल देता हूँ और देखिए ये बंद हो जाएगा और आपको किसी भी टाइप की कोई पॉप नॉइज़ नहीं आएगी। ये देखिए ये स्विच ऑफ हो गया है और मैं टर्न ऑन करके भी दिखाता हूँ कि मैं टर्न ऑन करूँगा और देखिए एक रत्ती की भी कहीं कोई पॉप नॉइज़ नहीं है। इतना ब्यूटीफुल ये कॉम्बिनेशन है, आराम से 300 वाट तक पहुंच जा रहा है क्योंकि बहुत ही अच्छा इसका भी गेन है। और इस पर्टिकुलर बोर्ड में भी बहुत सारी चीज़ें, मतलब माइक्रो कंट्रोलर तक लगाया हुआ है पॉप नॉइज़ और गेन देने के लिए। तो 300 प्लस 300 वाट का कॉम्बिनेशन आपको बड़े आराम से इसमें अचीव हो जाएगा। और इसका इक्वलाइज़र तो बहुत ही लाजवाब है, बहुत लाजवाब इक्वलाइज़र है दोस्तों जो मैंने यहाँ पे सेट किया हुआ था। मैं दिखाता हूँ, तो मैंने स्लाइटली जो बेस था वो बढ़ाया हुआ है, स्लाइटली ट्रेबल जो साइड है वो बढ़ाया हुआ है और बहुत ही ब्यूटीफुल साउंड कर रहा है। आपको जैसा कॉम्बिनेशन 11 चैनल का इक्वलाइज़र है आप निकाल सकते हैं, बहुत ही इफ़ेक्टिव इक्वलाइज़र है, चिपड़ा वाला नहीं है। तो दोस्तों मैं तो अल्ट्रा सेटिस्फाइड हूँ। ये सेटअप रेडी भी नहीं था वीडियो के लिए, पर मुझे लगा कि मौका है तो मैं एक वीडियो इसकी छोटी सी शूट कर ही देता हूँ और आप लोग को डाल दूँगा। फिर मैं इस बोर्ड का रिव्यू कभी दोबारा कर दूँगा। और ये तो मैं रिव्यू ऑलरेडी कर चुका हूँ, मेरी वीडियो होगी, आप देख सकते हैं। बाकी तो कोई भी गाने, मतलब मैंने तो एक ऐसे ही रैंडम किया था। अब देखिए कोई मैं दूसरा चला दे रहा हूँ, ब्लूटूथ में अंदर आएंगे तो ये देखिए वेटिंग फॉर लीव लाइन और ये कनेक्ट हो गया। रोशनी के साथ क्यों दुआ उठा चिराग से, ये रोशनी के साथ क्यों दुआ उठा चिराग से, ये ख्वाब देखती हूँ मैं कि जग पड़ी हूँ ख्वाब से, अजीब दास्तां है कहाँ शुरू कहाँ खत्म, ये मंजिल है कौन सी न वो समझ सके न हम, अजीब दास्तां है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग को पसंद आया होगा। बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन था, मेरे को तो बहुत पसंद आया। मैं देखता हूँ किसी सेटअप में इसको अपने लिए लगा करके और छोड़ूंगा। बहुत ही इजी टू यूज़ है, दोनों का कॉम्बिनेशन लगाना है और दोनों को अपनी पावर सप्लाईज देनी है, दैट्स इट। तो अगली बार मिलता हूँ दोस्तों फिर किसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।